अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू योर इंग्लिश लेक्चर। आफ्टर ईद दिस इज आवर फर्स्ट लेक्चर ऑफ इंग्लिश। वी विल डू दिस वर्क ऑन आवर एक्टिविटी पैक पेज नंबर 6। एक्टिविटी पैक पेज नंबर 6, सो ऑल ऑफ यू प्लीज ओपन योर एक्टिविटी पैक, इंग्लिश एक्टिविटी पैक पेज नंबर 6 एंड मैंशन टूडेज डेट ऑन लेफ्ट साइड कॉर्नर विच इज 19/5/21। Then, after writing date, mention classwork C.W. on in the center of that row. And next, mention today's day, which is Wednesday, on right side corner. After writing date, classwork and day, let's start our today's topic, which is vegetable's name. We will do our work which is vegetable's name today. So let's start our work. All of you please grab your pencils and start doing your work with me. Look at the first picture. Which vegetable is it? Its color is red. Its shape is round. Kaun si vegetable hai friends? इसको मामा जौन सी हैं वो खाने में यूज़ करती हैं, बाजू का सैलड में भी यूज़ होता है। इट इज़ ए टोमेटो, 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 टोमेटो। व्हाट आर द स्पेलिंग्स ऑफ टोमेटो? थ, थ इज़ द साउंड ऑफ, थ इज़ द साउंड ऑफ टी, सो वी विल राइट कैपिटल टी। हाउ वी विल राइट कैपिटल टी? कैपिटल टी स्ट्रेट लाइन कम्स इन फर्स्ट थ्री लाइन्स, T, and it has a sleeping line. Capital T has a straight line and a sleeping line. T, T, O. O is the sound of O. We will write O in the center two lines, which are grass lines. T O. O is a full circle जो ऊपर और नीचे line को touch करेगा, line से बाहर बिल्कुल भी नहीं निकाला. T O M M. M is the sound of M. How we will write M? M has a straight line, a slanting line, curve, straight line, curve, another straight line, and tail. Tom, T-O-M, Tom, A, To, A. A is the sound of stress. A is the sound of A. How we will write A? A has a straight line, tail, and a half circle. Tomato, tomato, T-O-M, tom, A-T-O. A ke aage aayega th. Th is the sound of T, so we will write small t here. What is the formation of small t? Small t has a straight line and a curve. बिल्कुल L की तरह हमने small t बनाया, and its sleeping line will come in यहाँ पे first और second line के center में आएगी, center of first two lines. Tomato, t o. Last में फिर o की sound है, o किसकी sound है? O is the sound of o. बिल्कुल उसी तरह पहले की तरह सेंटर टू लाइंस में लाइन को प्रॉपरली टच करता हुआ हम फुल सर्कल बनाएंगे और इस तरह से हमारा ओ कंप्लीट हो जाएगा. सो विच वेजिटेबल इज इट? इट इज ए टोमेटो, इट इज ए टोमेटो, टोमेटो यानी कि टमाटर, टोमेटो, टमाटर. एंड व्हाट आर द स्पेलिंग्स ऑफ टोमेटो? टी ओ थो एम ए मै, थो मै, टी ओ थो, थो मै थो, टोमेटो यानी कि टमाटर. Which vegetable is it? It is a tomato. T O T O M A M A T O M A T O T O T O M A T O. Okay, friends. Now let's move to our next picture or next vegetable. Which vegetable is it? ये तो सब बच्चों को बहुत easy से मालूम होगा. सब बच्चे इस vegetable से खूब वाकिफ होंगे. Which vegetable is it? It is a carrot. Carrot. उर्दू में इसको गाजर कहते हैं लेकिन इंग्लिश में इसका नेम है carrot. K-A-R-O-T. K is the sound of
ख किसकी साउंड है स्टूडेंट्स? ख इज अ साउंड ऑफ सी, सो वी विल राइट कैपिटल टी सी फर्स्ट. कैपिटल सी, व्हाट इज द फॉर्मेशन ऑफ कैपिटल सी स्टूडेंट्स? कैपिटल सी हैज अ हाफ सर्कल, सो वी विल राइट कैपिटल सी इन फर्स्ट थ्री लाइन्स. दिस इज आवर कैपिटल सी. ख ए, ए इज द साउंड ऑफ, ए इज द साउंड ऑफ ए. हाउ वी विल राइट ए? ए हैज अ स्ट्रेट लाइन टेल and half circle which touch center two lines properly. Kh, a, r. R is the sound of, r is the sound of r. R has a straight line and slanting line or ek choti si again straight line. Kh, r. Kha, ख ए आर, ये एक तरह से कार की स्पेलिंग भी हो जाती है. कार इंग्लिश में गाड़ी को कहते हैं ना. ख ए आर, खार, आगे एक और आर आएगा खैरट. र खैर रट, दो दफा आर आएगा खैरट में. सो वी विल राइट अगेन स्मॉल आर, स्ट्रेट लाइन, स्लैंटिंग लाइन एंड अ स्मॉल स्ट्रेट लाइन. सी ए डबल आर, खैर. र ऑट, ओ, O is the sound of O. O is the sound of O. O is a full circle, will come in center two lines. Carrot, car, rot, rot. Last में हमारा क्या word आ रहा है, क्या sound है? T. Again T. T की sound है, we will write T, small T. Small T has a straight line and a tail just like L. बट एल की स्टिक नहीं होती, टी की स्टिक होती है फर्स्ट टू लाइन्स के सेंटर में. खैरट, ख ए रट, खैर रट, सी ए आर खैर, आर ओ टी रट, खैरट, सी ए डबल आर ओ टी खैरट. ख सी ए ख र डबल आर ओ टी खैरट, सी ए ख डबल आर ओ टी खैरट. खैरट यानी के गाजर, सी ए डबल आर ओ टी खैरट. ओके स्टूडेंट्स, नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वेजिटेबल. ओ व्हाट आर दीज? ये छोटे छोटे ग्रीन कलर के क्या होते हैं? मटर. मटर के दाने तो हैं, तो मटर को इंग्लिश में क्या कहते हैं? वी कॉल देम पीज. पीज, फ, पीज. फ इज द साउंड ऑफ, फ किसकी साउंड है स्टूडेंट्स? फ इज द साउंड ऑफ पी, कैपिटल पी. कैपिटल पी, हाउ वी विल राइट? स्ट्रेट लाइन इन फर्स्ट थ्री लाइन्स एंड कैपिटल पी हैज अ हाफ सर्कल विच टच फर्स्ट एंड सेकेंड लाइन प्रॉपरली. दिस इज आवर फॉर्मेशन ऑफ कैपिटल पी. पीज, पी ई. व्हाट इज द फॉर्मेशन ऑफ ई? बिल्कुल सी की तरह हमने सेंटर टू लाइंस में हाफ सर्कल बनाना है. लाइंस को प्रॉपर टच करना चाहिए, लाइन से बाहर नहीं जाना चाहिए. पी ई, ई की फॉर्मेशन क्या है? ई हैज अ स्लांटिंग लाइन. ई बनाने के लिए हम लगाते हैं एक स्लांटिंग लाइन, तो ये हमारा ई बन जाता है. पी ई, पी ई ए एस, ए आएगा. व्हाट इज द फॉर्मेशन ऑफ ए? ए हैज अ स्ट्रेट लाइन tail and its half circle will touch center two lines properly. P E A and is the sound of S. Is the sound of S. Small S we will write in center two lines like this. This is our small S. P E A S, peas. Peas yani ke matar. P E P A S E's. P E A S P's. P's yani ke matar. P E A S P's. P's matar. Okay? Tomato, carrot and peas. Now, let's move to our next vegetable. Which vegetable is it? सब बच्चों की फेवरेट. आप लोग इसके चिप्स भी बना के खाते हैं बहुत शौक से. विच वेजिटेबल इज इट? इट इज ए पोटैटो. पोटैटो, पोटैटो और टोमेटो की स्पेलिंग तकरीबन तकरीबन सेम है. कुछ वर्ड्स का, कुछ लेटर्स का डिफरेंस है. ह, पोटैटो. पी
ह इज द साउंड ऑफ पी, ह टै टो. तो हम क्या लिखेंगे, कैपिटल पी वी विल राइट इन फर्स्ट. व्हाट इज द फॉर्मेशन ऑफ कैपिटल पी, कैपिटल पी हैज अ स्ट्रेट लाइन इन फर्स्ट थ्री लाइंस एंड इट्स हाफ सर्कल विल टच फर्स्ट एंड सेकेंड लाइन प्रॉपरली लाइक दिस. ह नेक्स्ट ह हो पी ओ, ओ इज द साउंड ऑफ ओ, हो पी ओ हो पी ओ हो. ठ हो ठ, ठ इज द साउंड ऑफ टी. हाउ वी विल राइट टी, टी हैज अ स्ट्रेट लाइन एंड अ टेल विद वन स्लीपिंग लाइन. ऑलवेज रिमेंबर टी की स्लीपिंग लाइन सेंटर टू फर्स्ट टू लाइंस के सेंटर में आती है. हो ठ पी ओ टी पॉट, ये पॉट के स्पेलिंग बन गए हैं. ए टो ए, ए इज द साउंड ऑफ ए, वी विल राइट स्मॉल ए, स्ट्रेट लाइन, टेल एंड अ हाफ सर्कल. थो थे ठो, थो टी अगेन वी विल राइट फॉर्मेशन ऑफ टी, स्ट्रेट लाइन, टेल एंड अ स्लीपिंग लाइन. थो थे ठ ओ, लास्ट में हमारा क्या वर्ड आ रहा है, ओ. ओ किसकी साउंड है, ओ ओ की साउंड है. O is a full circle in center two lines. Okay, these are our spellings of potato. P-O-P-O, T-A-T-A, T-O-T-O, potato, potato, yani ke aloo. P-O-P-O, T-A-T-A, T-O-T-O, potato. Yahan pe aap dekhiye tomato mein T-O-M aata hai, yahan pe P-O टी आता है. ए टी ओ ए टी ओ दोनों के लास्ट में एक जैसा है, ठीक है. सिर्फ फर्स्ट और थर्ड लेटर जो है इनका दोनों का आपस में चेंज है. व्हाट आर द स्पेलिंग्स ऑफ पोटैटो, पी ओ पो टी ए टी ओ टो पो टैटो. ओके स्टूडेंट्स, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वेजिटेबल. व्हाट आर दीज, इसके टू नेम्स हैं. अब कुछ बच्चे इसको उर्दू में तो हम इसको भिंडी ही कहेंगे, भिंडी की पिक्चर है, बट इंग्लिश में हम इसके टू नेम्स लेते हैं. एक इसका नेम है, फर्स्ट नेम जो मोस्ट कॉमन है, जो मोस्टली लोगों को मालूम है, वो होता है इसका नेम लेडी फिंगर. इसका कॉमन नेम है लेडी फिंगर, लेकिन इसका एक और नेम भी है, इसको हम ओकरा भी कहते हैं. ओकरा, ओकरा, ओकरा भी कहते हैं. ओकरा के स्पेलिंग चूंकि छोटे हैं तो इसलिए मैं आप लोगों को ओकरा ही लिखवाऊंगी, लेकिन इसके टू नेम्स हैं, इसको लेडी फिंगर भी कहते हैं और इसको ओकरा भी कहते हैं. तो अभी मैं ओकरा के स्पेलिंग लिखवाऊंगी आपको, लेडी फिंगर के स्पेलिंग काफ़ी लंबे हो जाएंगे जो आपको शायद याद करने में डिफिकल्ट लगे, इसलिए हम स्पेलिंग लिखेंगे ओकरा. सो व्हाट आर दीज, दीज आर ओकरा, ओ ख रा. ओ O is the sound of capital O. We will write capital O in first three lines. O is a full circle which touch first and third line properly like this. O. O, kh. Kh, again kh. बट यहाँ पे ख जो सी है वो टू लेटर्स की साउंड है, सी की और के की. सी और के की साउंड बिल्कुल एक जैसी है, यहाँ पे सी नहीं आएगा, यहाँ पे के आएगा. ख, ख इज द साउंड ऑफ सी एंड के, लेकिन यहाँ पे हमने खे लिखना है. के यानी कि स्ट्रेट लाइन. नाउ इन सेंटर टू लाइंस वी विल ड्रॉ अ स्लंटिंग लाइन एंड अदर स्लंटिंग लाइन एंड टेल. Always remember, small k has a tail. O, kh, r. R is the sound of, r is the sound of r. R has a straight line, slanting line and a small straight line. O, kh, r, a. A, a in the last straight line, tail and half circle. O, kh, रा, ओकरा. देखा कितने इजी छोटे से स्पेलिंग है, इसलिए मैंने आपको ये लिखवाए हैं क्योंकि ये स्पेलिंग छोटे हैं, इजी टू लर्न है. ओकरा, ओ ओ ख र, आर ए रा, ओ ख आर ए रा, ओकरा. ओके स्टूडेंट्स,
Now, let's move to our forward to our last vegetable. Which vegetable is it? उर्दू में है लहसुन, लेकिन इंग्लिश में इसको हम कहते हैं गार्लिक. What we call it? It's a garlic. What is it? It's a garlic. G. G is a sound of? Please tell me, friends. G is a sound of? G किसकी sound है? G is a sound of G. How we will write G? Capital G has बिल्कुल C की तरह हमने बनाना है. पहले C बनाएंगे in first three lines. C has a half circle in first three lines and it will touch first and third line properly. Like this. ठीक है, C को हम यहाँ पे stop कर देते हैं, लेकिन G को हम यहाँ पे stop नहीं करेंगे. G को हम पूरा ऊपर लेके जाएंगे और ऊपर से हम लेके आएंगे बिल्कुल straight line. This is our formation of G. यहाँ पे gap ज़रूर होना चाहिए. Straight line आपने बनानी है और gap ज़रूर होना चाहिए. इसको slanting line बना के gap नहीं देना आपने, straight line रखनी है. G, A, A is the sound of A. A has a straight line. Tail and a half circle. G A G A G A G A R R is the sound of R is the sound of R. R is the sound of R. How we will write small R? Small R has a straight line, slanting line, and a small straight line. Gar G A R gar, G A R gar. L, L, L is the sound of L. We will write small L in first three lines, straight line, and tail. This is our formation of L. G, G A R gar. L, ik, ik, ik is the sound of ik, ik is the sound of I. I has a straight line. And tail with one dot. Gar lick. L I kh. Last sound is kh. K nahi aayega, C aayega. Gar lick. L I C lick. G A R gar L I C lick. Gar lick. G A R gar L I C lick. Gar lick. ओके स्टूडेंट्स, इसके साथ ही हमारा ये आज का लेक्चर कंप्लीट हो जाता है. मैंने फर्स्ट हाफ आप लोगों को लिखवा दिया है. नीचे जो नेक्स्ट सेकेंड हाफ है वो है आप लोगों का होमवर्क. सेकेंड हाफ इज योर होमवर्क. ओके स्टूडेंट्स, होमवर्क आप लोगों ने बहुत अच्छा सा प्यारा प्यारा करना है. जिस तरह फॉर्मेशन मैंने बताई है बिल्कुल वैसा ही आप लोगों ने होमवर्क करना है. ओके, अच्छा सा काम कीजिएगा. ये स्पेलिंग्स आप लोगों ने जुबानी याद करने हैं और कम से कम 3 times आपने रफ नोटबुक पर लिखकर इनकी प्रैक्टिस करनी है. 3 time रफ नोटबुक पर लिखकर इसकी प्रैक्टिस करनी है और नीचे जो सेकंड हाफ है वो भी आपने इन होमवर्क कंप्लीट करना है. ओके स्टूडेंट्स, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज़.